आज हम अरे इस वाह फेरिस व्हील भाई। पे तब तक घूमेंगे जब तक हम में से अच्छा। कोई एक हार नहीं मान लेता, और हारने वाले को बहुत ही ठंडी में आहिस बात लेना होगा। तो सबसे पहले हम भगवान का तो नाम लेके इस खतरनाक झूले खेल पे है बैठ भाई। गए। और शुरुआत में झूला स्लो होने के कारण वाह। सबका कॉन्फिडेंस सातवें आसमान पे था, लेकिन जैसे जैसे स्पीड बढ़ रही थी दिल की धड़कन भी दोस्तों तेज हो वीडियो रही को थी। लाइक कर दो। ओ स्पीड हो रहा है। फिर जैसे तैसे घबराते हुए 30 अच्छा। राउंड्स कंप्लीट किए, लेकिन 30 सबसे ज्यादा राउंड हो मेरी गए। तब फटी जब दिखा कि सेफ्टी के नाम पे यहाँ पे कुछ भी नहीं है। तो दिल को दोस्तों ऑल इज वेल चैनल बोल को के भी हिम्मत से सब्सक्राइब थोड़ी कर दो। देर सो गया। उतने में किसी की हालत खराब हो रही थी, ओहो तो हो। कोई